5-6 लवंग ले ले, उसको हल्की आंच पे तवे पे रख के गरम करिए। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे थोड़ी सी काली हो जाएगी, थोड़ा हिला सकते हैं उसको। हल्की डार्क कलर की हो जाएगी और उसमें से थोड़ा सा धुआं सा आने लगेगा। बहुत ज़्यादा सेक के जलानी नहीं है, हल्की सी सेकनी है बस। धुआं आने लगेगा तो फिर बंद कर देना है। करीब 3-4 मिनट लगेगी। अब धुआं आने लगा है तो गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे, इसको ठंडा होने देंगे और एक लवंग इसको मुंह में रख के दांतों से दबा के चूस सकते हैं। दांतों में दर्द हो रहा है या मसूड़ों में तकलीफ़ हो रही है या गले में दर्द हो रहा है, सोर थ्रोट हो गया है या बहुत खांसी आ रही है, हर एक के लिए काम का है। उल्टी जैसे हो रहा है, कहीं दूर का सफ़र करना है तो भी काम आएगा।